राम राम मेरे सभी जिम्मेदार भाई है। मैं इब आपकी विजिट करा रहा हूँ दूसरे फार्म पर। पहले फार्म पर जो मैंने विजिट कराई थी उस पर चल रही थी अपनी साई सुप्रीम गोल्ड साई की। इस फार्म पर जो अपनी चल रही है मिल्क बुटर। एक बार वैरायटी और क्वालिटी के बारे में बता रहे हूँ, थोड़ा कैमरा लेकर आ जाओ। ये तो अपना सुप्रीम मैच चूरा, एक बार थोड़ा नजदीक करके कैमरा दिखा दे भाई। पीले कलर का बैग है मिल्क बुटर के नाम से। और आज मेरी बात में फार्म का विजिट करा रहा जो अपने मिल्क बुटर खा रहे हैं। शाइनिंग देखो शरीर पर पशु की, ब्यूटी चेक करो। घुमा दे बाइक की तरफ, बाइक की तरफ भी कैमरा घुमा दे। खा रहे हैं और इधर एक बार थोड़ा सा घुमा दे। अब क्वालिटी चेक कराऊंगा बिक गई। क्वालिटी चेक करा दे। क्वालिटी चेक करा दे अपनी सारी। यू अपना जो इन्होंने बेच किया मिल्क बुस्टर बेच किया अपना सारा इस तरीके से बिक गया। बहुत बढ़िया देख शानदार भाई। साई फीड से जुड़ो जिस भाई ने अपनी डेयरी के लिए फीड मंगवानी है मेरे पे कॉल करें। और डिस्ट्रीब्यूटर बनने के लिए भी कॉल करें। कोई आसपास में कोई दुकानदार डिस्ट्रीब्यूटर अपने डीलर से लेना चाहो, बनना चाहो तो मेरे से कॉल करें, मेरे से बातचीत करें। हर प्रकार का प्रोडक्ट देंगे, हर प्रकार का कस्टमाइज फीड बनवा कर देंगे।